मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। मैं ले चलता हूँ आज का तिथि फाल्गुन मासी शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि था, जो हरिश्चंद्र घाट पे शमशान होली खेला जाता है पूरे बनारसी वाले। तो आप होली चलता हो, वो कीनाराम बाबा से उठता है, हरिश्चंद्र जाके ख़त्म होता है। तो वीडियो देखिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए। बहुत अच्छा वीडियो है। हम तो पहली बार बनाया हूँ, बहुत देखता हूँ। शमशान घाट की होली बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए कितने अच्छे लोग, सब लोग खेल रहे हैं, पूरे बनारस के आदमी लोग खेल रहे हैं। धासुक होली यहाँ मनाया जाता 2023 में। कीनाराम बाबा से उठकर जाता है सीधे हरिचंद घाट पे खेला जाता है। पूरा शमशान के राखों से खेला जाता है। बहुत बहुत मज़ा आता है। बहुत लाखों की भीड़ है। देख रहे कितना भक्ति में डांस कर रहे हैं। वाह! इसमें बहुत लोग के परिवार की भी देख रहे हैं कोरोना से। बहुत लोग का हुआ तो बहुत लोग नहीं गए, तो इसलिए मैं सॉरी भी कर। बहुत अच्छा मनाया जाता है। क्योंकि मेरा चैनल को कोई हैक भी कर लेता है, इसीलिए मैं आपका अच्छा लगे तो कमेंट और शेयर करिएगा। हमें अच्छा लगा तो मैंने बना के डाला। देखता हूँ कितना, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है। इसमें डांस है, गाना, सब म्यूजिक था। चलिए होली देखिएगा, पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, कमेंट शेयर करिएगा। काशी की होली बहुत माना जाता है। काशी में बहुत जगह होली तगड़ा माना जाता है। हरिचंद्र घाट हो गया एक मणिकर्णिका घाट पे होली खेला जाता है। इसमें हमारे डमरू दल भी थे, डमरू बजाने वाले, फराटा नचाने वाले, डीजे सॉन्ग इतना लगा था, अरे बाप रे बाप। देखने के लिए बड़ा मज़ा अच्छा लगा। कोई शिव बना है, कोई नंदी बना है, कोई काली बना है, कोई राक्षस बना है, जिसे शिव के भक्त राक्षस होते हैं। कोई लटक के फराटी नचा रहा आग में डाल के। देखने वाला देखते रहेगा। बनारस की होली अच्छी होती है, माना जाता है। कोई नंदी के ऊपर बैठा है, नंदी को लेके चल रहा है। शिव जी घोड़ा में चलेंगे, देखिएगा। हर जगह देखिए, अब डमरू बजाएंगे, बाबा का घाट पे खेलेंगे होली का। शिव जी को देखिए कितना हर हर महादेव, हर हर नमः शिवाय, हर हर महादेव कर रहे हैं। होली खेलने के लिए गजब मज़ा आता है। बस निवेदन है, आप लोग लड़ाई झगड़ा ना करें, होली प्यार से खेलें, क्योंकि ऐसा त्यौहार साल में एक बार आता है। क्योंकि इसमें बहुत लोग की ना, किस किस के माता पिता, मम्मी, भाई, बहुत लोग चले थे, लोग उदास हो जाते होली खेलने के लिए। मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। आपसे निवेदन करता हूँ कि आप होली बड़ी प्यार से खेलिए, लड़ाई झगड़ा नहीं करिए, न शराब पीजिए। कोई भी नशा करके होली नहीं खेला जाता है। होली खाने का त्यौहार है, पीने का त्यौहार नहीं है कि दारू पी लिए, शराब पी के होली खेले। नहीं, शराब नहीं पीना है। आप लोग को एकदम सिंपल से होली मनाइए। अघोरी लोग भी होली खेलते हैं। वाह! जैसे अघोरी, काशी के अघोरी होली। शराब मत पीजिए, आपसे निवेदन है।